दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए जेएमडी न्यूज चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं लेटेस्ट न्यूज वीडियो सबसे पहले। दोस्तों फसल की रखवाली के लिए एक किसान ने जुगाड़ सायरन बनाया है। 9वीं कक्षा तक पढ़े गोपाल ने सायरन विशेषकर अफीम फसल की सुरक्षा के लिए बनाया है। उसके बनाए जुगाड़ सायरन नीमच, चित्तौड़गढ़, साहबपुरा तक के किसान लेकर जाते हैं। रूपपुरा गांव निवासी गोपाल धाकड़ पुत्र नारायण लाल धाकड़ बेगू में बिजली के उपकरणों की दुकान चलाता है। 2 साल पहले गोपाल को यह आइडिया आया। गोपाल ने सोचा क्यों न ऐसा सायरन बना दिया जाए जो रात भर बजता रहे, जिससे जानवर भी भाग जाएं और किसान की रात की नींद खराब न हो। गोपाल ने अपनी दुकान से तरह तरह के सामान जुटाए और जुगाड़ सायरन बना डाला। गोपाल ने इंजीनियरिंग स्टूडेंट अपने बेटे महेश धाकड़ से भी तकनीक की राय ली। बेगू क्षेत्र के अधिकांश अफीम खेतों में अब यह जुगाड़ सायरन लगे हैं जो रात भर 4 प्रकार की आवाज निकालते हैं। जुगाड़ सायरन भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, शाहपुरा, मध्य प्रदेश के नीमच जिले के कई किसान खरीद ले जाते हैं। गोपाल ने बताया कि जुगाड़ सायरन में 10 ट्रांजिस्टर पीसीबी, 6 वोल्ट की बैटरी, 9 वोल्ट का ट्रांसफॉर्मर एक प्लास्टिक के डिब्बे में लगाए जाते हैं। डिब्बे के बाहर चारों दिशाओं में 12 वोल्ट के 4 सायरन लगाकर जुगाड़ तैयार किया जाता है। 700-800 के उपकरणों से यह बनता है। एक बैटरी से यह जुगाड़ पूरी रात यानी 12 घंटे तक बजता रहता है। तो दोस्तों आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप हमारी आने वाली इसी प्रकार की नई रोचक खबरें और डेली न्यूज के अपडेट पा सकें।